मिल गया सोने का दरवाजा। खुल जा दरवाजा। दरवाजा खोलने के लिए तुम्हें देना होगा मेरे सवाल का जवाब। हाँ हाँ पूछो, मैं सवाल जवाब देने में बहुत तेज हूँ। ऐसी कौन सी चीज है जो इंसान के जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है? बीबी, बीबी को तो जीने में बहुत मजा आता है। गलत जवाब दे दिया भाई। गलत जवाब। इंसान को जिंदा रहने के लिए सबसे जरूरी है उम्मीद। अब जवाब तुम दोनों देने वाला बताओ, ये ऐसी बनेगा। कौन सी चीज है जो मिलती सबको है लेकिन उसे कोई चुन नहीं सकता? जन्म और मृत्यु इंसान नहीं चुन सकता। सही जवाब। ये बड़ा चालाक निकला भाई, दिमाग लगा के भाई। अबे यहाँ तो सच में सोना ही सोना है यार। हाँ भाई, देखो जल्दी जल्दी सोना लूट।